सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। सो गाइस, आज प्लान बना है, बाबा है, उनको थोड़ी सी छुट्टी मिली है मतलब, तो उन्होंने कहा है कि चलो कहीं पे जाते हैं। और मैं भी गाड़ी निकाल रहा हूँ सुबह सुबह। मुझे जगा दिया कि जल्दी उठो, कहीं दूर जाना है तो फिर लेट हो जाएगा। तो यहाँ बस उनका वेट करते हैं, तो जैसे ही आते हैं फिर पॉइंट डिसाइड करेंगे। 2 पॉइंट है, या तो मालूम जब अभी मामू की घर आ गए हैं एंड अच्छा का एंड अभी ये है। और अभी हम दूसरी गाड़ी निकाल रहे हैं ना, और अभी जस्ट बस निकलने लगे हैं। तो फिर आगे देखते कि क्या सीन होता है। टैंक फुल करने लगे हैं और अभी बस निकलने लगे हैं वापस। तो मामू की कार में आ गया क्योंकि बाबा के साथ जो है ना जगह नहीं थी। अभी क्या करें, बच्चों के साथ बैठा हुआ। देखते भी तो कुछ भी नहीं है फिलहाल, बस थोड़ी रेसिंग करेंगे, बस उसके पीछे बनाऊंगा, फिर आप लोग एंजॉय करना। थोड़ा सा रुक के रेस्ट करने लगे हैं। रेस्ट तो नहीं मतलब यहाँ पे चीज़ें उठा रहे हैं, और मैं जो है ना सिर्फ यहाँ पे वेटर बना हूँ। गैस फाइनली अभी थोड़ा स्टे करने लगे एंड मैं गाड़ी से उतर गई। काफ़ी थक गए ड्राइविंग करते करते। एंड देखिए मतलब तारीफ़ कम है यार, इतनी प्यारी जगह है। इस बारिश स्टार्ट हो गई है, मैं फिर भी निकला हूँ, ब्लॉग बना रहा हूँ। ये देखिए बाजार आ रहे हैं, लेकिन ये पता नहीं। Luncha patata con dhun shumë keq sot aty jo qaj ajaj Apot mundojnë brekjet po thjet sot Pse ti hodha preteksin ti kur s'ma ki thon यहाँ पे देखिए स्लाइडिंग हुई है जिसकी वजह से रोड भी गिर गए हैं। एंड बाकी आप लोग देख ले खुद, हिस्टोरिकल जगह पहुंच गई है जहाँ से ये जगह मशहूर हुई है। आप लोग को दिखाते हैं, ये देखें ना, ये है, फिर बाकी ये सीन है। एंड यहाँ से रोड ख़राब है, सो ये देखते हैं कि गाड़ी बहुत ज़्यादा डाउन है ना, और बंदे भी ज़्यादा हैं, तो देखते उतरना पड़ा तो फिर उतरेंगे। हमारी गाड़ी तो फिर भी ठीक है, लेकिन बाबा जो चला रहे हैं ना उसमें बिल्कुल डाउन है ना, उसमें मतलब चीज़ें भी ज़्यादा पड़ी हुई है, लोग और रोड देखिए आप। लेकिन ट्राई करते हैं ना कि तो जाम हो चुका है गैस। मैं जाता हूँ नीचे, यहाँ पे उतरता हूँ मैं, फिर आप लोग के साथ ब्लॉग शेयर करते हैं। मैं तो